بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اور آپ سب کو ایک نئی صبح میں خوش آمدید اس دعا کے ساتھ کہ زندگی مزے سکون اور خیریت کے ساتھ گزر رہی ہو دنیا میں بھلے آپ کہیں بھی ہمیں دیکھ رہے ہیں. اچھا جی, کیسی تیاریاں چل رہی ہیں بھائی عید کی؟ کپڑے خریدے؟ کپڑے خریدے؟ کس کس نے خرید لیے؟ کس کس کی کپڑے, جوتے, چوڑیاں, مہندی, ابھی ہر چیز مکمل ہے اور وہ سب چیزیں رکھ کے آپ انتظار کر رہے ہیں کہ مطلب کس دن 13 تاریخ کو مطلب ہم نے قربانی کرنی ہے اور اس کے بعد عید سیلیبریٹ کرنی ہے. کس کو لگ رہا ہے کہ اس کی عید کی تیاریاں سب سے زیادہ پرفیکٹ ہیں, یہ عید بہت شاندار ہونے والی ہے. اچھا, باقی لوگوں کو کیا لگ رہا ہے کہ عید بس واٹ اسپیشل ان عید, ہے نا, کیا خاص ہے عید میں, آئے گی گزر جائے گی. جو لوگ خاموش ہیں, مجھے نہیں پتا وہ کیوں خاموش ہے, لیکن اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایکسائٹمنٹ کے لیے کوئی ضروری نہیں ہوتا کہ کوئی بہت بڑی سی چیز ہو. اور اس سے بڑی اور کیا چیز ہے کہ ایک دن جو کہ خوشی کا ہے وہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے رکھا ہے. سو اسے سیلیبریٹ کرنے کے لیے ہم ڈیفینیٹلی کپڑے بنواتے ہیں, ہم چوڑیاں خریدتے ہیں, ہم مہندی لیتے ہیں, ہم چاہتے ہیں ہم خوبصورت دکھیں, ہم اپنے گھر کو ارینج کرتے ہیں. اور سب سے زیادہ چیز جو انسان کو خوبصورت بناتی ہے, سب سے امپورٹنٹ چیز, وہ کیا ہوتی ہے؟ اسمائل. اگر میں یہاں پہ کھڑی ہوں اور میں آپ سے ایسے اچانک بات کرنا شروع کر دوں, کیسا لگے گا آپ کو, ہے نا؟ اور اگر میں ایسے کر کے بات کرنا شروع کر دوں تو پھر کیسا لگے گا آپ کو؟ نہیں اچھا لگے گا نا. لیکن اسی چہرے کے ساتھ اگر میں تھوڑی سی اسمائل کے ساتھ آپ سے بات کرنا شروع کر دوں تو چہرہ بھلے کیسا ہی ہو, کپڑے بھلے کیسے ہی ہوں, بال بھلے اچھے نہ بنے ہوئے ہوں, انسان خود بخود خوبصورت لگنا شروع ہو جاتا ہے. کیونکہ وہ جو اس کے اندر کی فیلنگز کی احساس کی خوبصورتی ہے نا, دوسرا انسان اس کو کیپچر کرتا ہے, دوسرا انسان اس کو محسوس کر سکتا ہے. اور یہی وہ ہمارا انسانوں کا آپس میں رشتہ ہے جسے مضبوط کرنے کی ضرورت ہوتی ہے کہ ہم ایک دوسرے کے اندر خوبصورتیوں کو ڈھونڈیں اور اس کے ساتھ کنیکٹ کریں. ورنہ برائی کس کے اندر نہیں ہوتی, وہ کون سا انسان ہے جو فرشتہ ہوتا ہے, وہ کون سا انسان ہے جس کو کوئی تکلیف نہیں ہوتی, وہ کون سا انسان ہے جو کہ ہر ایک غلط چیز سے, ہر ایک برائی سے مکمل طور پہ پاک ہوتا ہے. سو ایز ہیومن بینگ, اگر ہم مسکراتے رہیں, اگر ہم خوش رہیں اور دوسروں کی خوشیوں میں رکاوٹ نہ بنیں, ان کی خوشیوں کو نہ برباد کریں, ان کی خوشیوں کو نہ تباہ کریں, تو پھر ہم ایک اچھے انسان ہوتے ہیں. اور ایک اچھا انسان جو ہے اچھا لگتا ہی, اچھا دکھتا ہی. گانے کا شوقین کون کون چیمپئن ہے یہاں پہ؟ کتنے لوگوں کو گانے کا شوق ہے؟ آپ کو شوق ہے؟ آپ کو شوق ہے؟ یہ اسے بولنا آتا ہے؟ اچھا, کیا نام ہے ان کا؟ اشمان. آگے سنگھ تو نہیں لگتا؟ اشمان وحید. اشمان وحید. وحید, یس. بڑا مطلب یہ ہم کم اس سرحد کے اس طرف یہ نام کم سنا ہے. اشمان کا مطلب کیا ہے؟ اشمان کا مطلب ہے عرش کا شہزادہ. عرش کا شہزادہ, کیا بات ہے جی. آج ہمارے پاس ایک اور شہزادہ بھی ہے, لیکن اس سے پہلے میں ذرا اس شہزادے کی تھوڑی آواز سن لوں. ہاں پہلے چلے, پھر کیا سنائے گا اشمان ہمیں؟ گلابی آنکھیں. یس, گلابی آنکھیں آتا ہے اس کو. چلے جی. ہاں جی, کلیپنگ ہو گئی. چلے, اشمان ابھی موڈ میں نہیں ہے تھوڑا سا, ہے نا. چلے ان کو بائک دیتے ہیں, یہ ہمیں سناتی ہیں, اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ اشمان جو ہے وہ کب تک ہمیں کوئی گانا سنا دیتے ہیں. جی, اپنی میں بالڑی ہاں حالے آپ متا جوگی ماتے کیڑا ایس نو دوے جگ کت سن نہ لوے مائنی مائے مائنی مائے میرے گیتاں دے نینا وچ بر ہوں تی رڑک پوے مائنی مائے. یہ اتنی دکھی روح صبح صبح, ہاں جی, انہوں نے گانا گایا, مطلب آتا ہے کسی کو؟ کسی کو نہیں آتا, آپ کو آتا ہے صرف جو آپ نے گایا. اچھا جی, ہاں جی, پھر مائک آیا اشمان کے پاس.
शुरू करो ना. अच्छा रशमान ने अभी भी नहीं गाना जी. चले माइक दे दे हमें. जब हम रशमान को माइक नहीं देंगे. हाँ मूड अच्छा वाजी से. और किसने कहा था गाने का शौक है आपको जी? मेरे हम सफर एक जरा इंतजार सुन सताए दे रही है मंजिल प्यार की. ए मेरे हम सफर एक जरा इंतजार सुन सताए दे रही है मंजिल प्यार की. जिसको दुआओं में मांगा तू है वही रहनुमा. तेरे बिना मुश्किल है एक भी कदम चलना. देख के वैसे भी लग रहा है कि मंजिल प्यार की सदाएं दे ही रही है क्योंकि इतनी ज्यादा मेहंदी. वाह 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 क्या बात है यार. ये इतनी भरपूर इतनी खूबसूरत मेहंदी ये कब लगवाई है? मैंने कल लगवाई है. कल लगवाई और किस खुशी में? सुन सदाएं दे रही है मंजिल प्यार की. जी हाँ मतलब ये ईद ईद है कि वाकई मंजिल प्यार की है? नहीं नहीं ईद की. ईद की वजह से. वाह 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 क्या बात है. और ये सारा कितना खूबसूरत लग रहा है भाई है ना. अगर बंदे ने आधे स्लीव्स पहने हो तो कोई चीज दिखाने के लिए होनी चाहिए ना फिर. अच्छा ये अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. ये मेहंदी जरूर आपने लगाई? जी मैंने लगाई है ना. तो क्या कहते हैं इस मेहंदी को स्टाइल को? ये एक्चुअली ब्राइडल स्टाइल होता है ये. अच्छा. मेहंदी में आ जाता है ये. इंडियन स्टाइल में आती है. ब्रीक मेहंदी होती है ये. इंडियन स्टाइल अरेबिक स्टाइल जो कहते हैं वो क्या है? अरेबिक स्टाइल में ये होता है की वो हम आउटलाइन अगर इसी की आउटलाइन कर देंगे तो ये अरेबिक स्टाइल बन जाएगा. अच्छा लेकिन एक आपने मुझे अरेबिक भी और एक इंडियन भी बतानी है की दोनों में क्या फर्क होता है और कैसे लगे. वो मैं अभी आपको अरेबिक भी लगा ताकि घर में जो लोग बैठे हुए हैं उन्होंने मेहंदी लगानी है और आपको लगानी आती है तो आज कुछ स्टाइल्स आप यहाँ से देख के कॉपी कर सकेंगे. आप कौन से शॉर्ट्स खींच लीजिएगा या रिकॉर्ड कर लीजिएगा और घर में जब आपने मेहंदी लगानी होगी तो आपको पता होगा अच्छा कौन सा डिजाइन मेहंदी का जो है वो कैसा लगेगा और इसमें क्या खूबसूरती है. ठीक है थैंक यू सो मच. कुछ और बातें भी मैं आपके साथ करूंगी लेकिन प्रोग्राम में आज होगा क्या क्या. सबसे पहले हम मिलेंगे अपनी एक ऐसी हर्बलिस्ट से जो आज हमें कुछ ऐसे मसाले बनाना बता रही हैं कि अभी से बना के रख लें ईद वाले दिन अफरा तफरी भागदौड़ से बचें. आप फौरी तौर पे खुद भी खूबसूरत लगें काम भी अच्छी तरह से संभाल लें और डिशेस भी बड़ी जबरदस्त बनेंगी. और बनेंगी क्या क्या वो आएंगी तो हमें बताएंगी. मेरे साथ है नैयर आपा. अस्सलाम वालेकुम नैयर आपा. हाँ जी वालेकुम अस्सलाम. तो मैंने सुना कि आज आप हमें बिरयानी मसाला बिहारी कबाब मसाला निहारी मसाला. हाँ जी. और कौन कौन सा मसाला? हमारा जो फेवरेट है बकरा ईद के ऊपर जो है वो गोश्त क्योंकि खुला होता है तो दिल कर रहा होता है कि ज्यादा से ज्यादा गोश्त खाए लेकिन वो कोरमो वगैरह मसालों की जैसे खाया नहीं जाता. हाँ. तो जो मैं रेसिपी बनाती हूँ वो एक पर्सन एक किलो गोश्त आराम से खा सकता है. एक बंदा एक किलो गोश्त खा जाएगा? हाँ जी बिल्कुल. और उसके अंदर डलेगा भी कुछ नहीं बिल्कुल एक दो चीजें बढ़ेंगी. अच्छा तो और बहुत टेस्टी बनेगा. तो आज वो भी रेसिपी शेयर वो मसाला भी आपको बताएंगे. सो ये सब चीजें अभी से बना के रख लें ताकि आपको कोई भगदड़ अफरा तफरी ना हो आप आराम से सब चीजों को हैंडल जो है वो कर सके. थैंक यू सो मच. और उसके साथ साथ
ये कैसे हो सकता है कि हम इस चीज को भूल जाएं कि जी फौरी तौर पे रंग गोरा करना है तो क्या करना है, फौरी तौर पे बाल जो है चमकदार होने चाहिए जादुई अंदाज में तो क्या करना है, और अगर बाल ज्यादा है जिस्म के ऊपर और हमें लगा है कि ओहो वैक्स तो हो नहीं सकी तो अब फिर क्या करें घर में कि फौरी तौर पे वो बाल जो है ऐसे गायब हो जाए और बल्कि निकलना भी कम हो जाए। अगर एक्टिव पिंपल निकले हुए दाने निकले हुए तो कैसे वो फौरी तौर पर बैठ जाएंगे और ब्लैक हेड जो है बगैर फेशियल कराए कैसे गायब हो जाएंगे, कैसे एकदम से साफ हो जाएंगे, है ना ये मसले हमारे। So, इन सब के हल के साथ हमारे साथ मिलेंगे डॉक्टर फैसल। डॉक्टर साहब देख लें आज बड़े हमने बड़े बड़े लंबे लंबे ऊंचे ऊंचे दावे किए, चैलेंज किया जिसको ब्लैक हेड्स है मेरा हाथ खड़ा करे, जिसको लगता है कि मेरे नाक पे या मेरे चेहरे पे बहुत कहां है ब्लैक हेड्स, कहां है नहीं है ये वाले ब्लैक हेड्स नहीं चाहिए जो देखने से भी नजर ना आए, मतलब किसके ब्लैक हेड्स हैं वो ज्यादा हैं, कोई है ऐसा जो ये कहे कि यार मुझे बहुत ब्लैक हेड्स का प्रॉब्लम, सारे माशाल्लाह यहाँ खूबसूरत हसीन लोग बैठे हैं। कोई बात ब्रेक में मैं अच्छी तरह से देखकर आपको निकाल के दूंगी और अगर ना गायब हुए तो फिर भी आप देखिए इंशाल्लाह फिर हम आपसे गाना सुन लेंगे। अच्छा बहुत शुक्रिया। मैं अब अपने उस मेहमान को भी बुलाऊंगी कि जिनसे हमारी आज की महफिल सजेगी और अल्लाह करे कि रहती दुनिया तक ये महफिल इसी तरह से सजती रहे कि सेलिब्रेट भी करेंगे हम, और हम जब बात करते हैं सेलिब्रेशन की तो पंजाब का कल्चर और उसमें पंजाबी फोक गीतों का शहजादा प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस समेत बहुत सारे जो आप समझते हैं जुदाई जो है वो कामयाबी है, जुदाई कामयाबी है। लगता है आप किसी से कभी जुदा हुए नहीं? मैं? हाँ। अरे अगर हुए हो तो फिर आप कैसे कहें जुदाई कामयाबी है? नहीं जुदाई कामयाबी है, मैं इस पे बिल्कुल दूसरी राय नहीं है। आप देखें कि जुदाई जो होती है वो हमेशा इंसान को नम रखती है और वो तिशनगी रखती है, वो जिंदगी को आगे चलने की आपको हिम्मत देती है, जुरत देती है आपको फाइट करने की लाइफ को। कभी भी कामयाबी आप ठीक है एक थोड़ी देर के लिए आपको मसरत होती है, आप खुश होते हैं, आपको याहू ये वो फला, लेकिन दुख वो है जो हमेशा आपके साथ रहता है। ठीक है तो आप दुख के यानी मैं ज्यादा उसे इसलिए पसंद करता हूँ क्योंकि वो रहते ही साथ है। अच्छा। जाते ही नहीं। ठीक है वो पक्का साथी है, वो पक्का साथी मुखलिस साथी है, मुखलिस साथी है, वो छोड़ता नहीं। बिल्कुल सही। लेकिन आज हमने आपसे बहुत सारे खूबसूरत ऐसे गीत सुने जो कि कम सुने, इसलिए कि मेरी ख्वाहिश थी कि अब जबकि प्रोग्राम मैंने आपको बताया वाइंड अप मतलब प्रोग्राम अब इसके बाद कराची से लाइव हुआ करेगा और मेरा ये आखिरी आज प्रोग्राम और उसके बाद कल जो है वो लास्ट प्रोग्राम होगा, मेरी बड़ी ख्वाहिश थी कि आज जाते जाते आपके साथ प्रोग्राम जो है वो करते हुए हम अपना जो सारा सिलसिला है वो वाइंड अप करें। मैं फरा जी मैं ऑनरेबल समझता हूँ आपके शो में आना। नहीं मेरे लिए मैं बिल्कुल ये इसमें कपाहत नहीं है मुझे कहने में, और मैं कम अब जाता हूँ शो में, मैं नहीं जाता हूँ, मैं उसकी वजह ये है मैंने जो काम अपने बाप के लिए अपनी ज़मीन के लिए अपनी धरती के लिए अपने पाकिस्तान के लिए अपनी पाक फौज के लिए अपने मुल्क के लिए जो काम करना था अल्हम्दुलिल्लाह मैंने बहुत जुरत से और बड़ी खुशी से किया है। बिल्कुल, और बिल्कुल। अब यह है कि कम लोग होते हैं जो इनकरेज करते हैं, जिनके पास आके थोड़ा पता चलता है कि आप मेरी बात को सही समझ रही हैं, आप मुझे सही आंसर दे रही हैं, तो ये चीज बड़ा कम है। Wonderful having you always, sir. And I will always enjoy. मैं लालची हो जाता हूँ आपके पास आने को। नहीं बहुत मैं कहता हूँ कि मैं इस प्रोग्राम में जाऊँ जाके मैं अपनी कुछ बात कर सकता हूँ, कुछ मैं अपने दिल की बात कर सकता हूँ। बिल्कुल बहुत शुक्रिया सर। आपके बहुत सारे खूबसूरत फोक नंबर्स हैं, सो वो भी सुनते हम चलेंगे साथ साथ। जी बिल्कुल। एक बहुत खूबसूरत सा कलाम ये अभी जो एनवायरमेंट चल रही है, बारी बरसी खटन गया ते खट के लिए आंदा मांजा, इश्क तेरे ने कमलियां कीता नाम रखा लिया रांझा। वाह वाह रांझे का तस्करा भी हो रहा है। बारी बरसी खटन गया
خوش آمدید. خوبصورتی آتی ہے انسان کے اندر سے، اس کے خوشی سے، اس کے اچھے پاک صاف جو خیالات ہوتے ہیں، دوسرے کو برائی نہ پہنچانا، اس کو کوئی نقصان نہ پہنچانا، اس کے لیے اچھا سوچنے اور محسوس کرنے سے. لیکن اوپر سے چمکانا بھی بڑا ضروری ہوتا ہے، کیونکہ لوگ آخر ہمیں اوپر سے دیکھتے ہیں نا، اندر سے تو رب ہی جانتا ہے دلوں کا حال کہ کون کیسا ہے. سو وہ چمکانے کے لیے ڈاکٹر صاحب رنگ ہم نے گورا کرنا ہے، بھلے آپ ہمیں سمجھائیں کہ یہ اچھی بات نہیں ہے، لیکن ہم نے رنگ ہی گورا کرنا ہے. سو مجھے اس کا طریقہ بتائیں کہ جلدی سے کیسے ہوگا. صبح عید ہوگی اگر. اچھا صبح عید ہے، دو تین چیزیں تو عموماً گھر میں ہوتی ہیں. اس کا ہم ایک سیرم سا بنائیں گے، یہ ہے لیمن گراس. ٹھیک ہے، اگر تازہ لگی ہو تو. اگر تازہ لگی ہو تازہ لے لیں، لیمن گراس نہ ہو تو بے شک گرین ٹی لے لیں، لیکن لیمن گراس بہتر ہے. تازہ بہتر ہوتی ہے یا یہ ڈرائی؟ ایک ہی بات ہے، کیونکہ اس میں جو ان سے ہوتے ہیں جو کوانٹٹی ہے اس کو آدھا کرنا ہوتا ہے. ڈرائی کی کوانٹٹی آدھی ہوتی ہے، فریش کی کوانٹٹی ڈبل ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اچھا یہ روز میری ہے، اگر روز میری نہ ہو تو آپ اس کی جگہ تلسی ڈال سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تلسی، اچھا بیزل. ٹھیک ہے، جسے ہم کیا ریحان، نیاز بو کے پتے ڈال. ٹھیک ہے. اچھا یہ ہے فلیکس سیڈ السی. ٹھیک ہے، یہ تقریباً دو چمچے جائیں گے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اور یہ ہے گوند کتیرا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، گوند کتیرا اسکن وائٹنگ کے لیے بہت ہی زبردست چیز ہے. ہاں جی، اصل چیز یہ ہے، اصل چیز یہ ہے، یہ اور فلیکس سیڈس. باقی جو انسا ہے اس کو آپ کو خالی ایک وہ بنانے کے لیے چیزیں ہیں، اینٹی آکسیڈنٹ کرنے کے لیے. اب یہ ہلکی آنچ پہ جو انسا ہے تھوڑا سا پکے گا، تو فلیکس سیڈ اور گوند کتیرا جب پگھلتا جائے گا تو تھوڑا سا ایک تھک سا محلول بن جائے گا. ٹھیک ہے، جل سا بن جائے گا. جب تک یہ بنتا ہے تو اس وقت تک پھر میں آپ کو اس میں جو چیزیں ایڈ ہونی ہیں وہ بتاتا ہوں. ابھی اور بھی ڈالنی ہے؟ ہاں جی، صحیح. اس کے ساتھ آپ کو ایک بہت ہی اچھا ملٹی پرپز ماسک بتا رہا ہوں. ٹھیک ہے. عید کی رات کو کوئی فیشل پہ جانے کا ٹائم نہیں ہے، کچھ نہیں ہے. بادام ہر گھر میں ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، بادام کو ہم نے لیمو کے رس میں ڈال کے اچھی طرح سے اور اس کا پیسٹ بنا لیا. ٹھیک ہے، چھلکے سمیت اس کو چھلکا نہیں اتارنا ہے اس کا بالکل بھی. ایک بادام ہے، دو بادام ہے، تین بادام ہے، آپ کے چہرے کے لیے کافی. چہرے کے لحاظ سے آپ دیکھ لیجئے، تقریباً 8-10 بادام کافی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ ہمارا یہ پیسٹ بن جائے گا. چاہیے تو کھا بھی لیں اسے تھوڑا سا. بالکل کھا بھی لیں. کیسا ہے، کھٹا میٹھا ہے؟ کھٹا میٹھا سا ہوگا، بادام اور لیمو دیکھ لیجئے کیسا ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، بہت پلیزنٹ فلیور تو نہیں ہوگا. اچھا اوکے، پھر اس میں کیا ڈلے گا؟ اس میں ڈلے گا پورا ایک انڈا، کھٹے بادام اور اس میں کافی سارا جائے گا بیسن. اچھا ٹھیک ہے، اب یہ ساری چیزیں مل کے ہمارا ایک پیسٹ بنے گا. لیمو کے ساتھ ہم نے بادام کو کھرل کر لیا، یعنی اچھی طرح گرائنڈ کر لیا، ذرا موٹی موٹی سی پیسٹ ہے. ہاں جی، اس میں آپ نے ڈال دیا انڈا، ایک انڈا، اس میں آپ نے ڈال دیا بیسن. پیسٹ بنانے کے لیے ہم اس میں ڈالیں گے بیسن. ٹھیک، یہ ویسے صرف وقتی طور پہ ہمارے چہرے کو صاف کرنے کے لیے ہے یا بہت ڈیپ کلینزنگ؟ بہت ڈیپ کلینزنگ، اور یہ آپ کا ماسک کم اسکرب بن جاتا ہے. ٹھیک ہے، اب دیکھیے جیسے یہ بن گیا، آپ اس کو تھوڑی دیر کے لیے 5-10 منٹ کے لیے جو بھی ماسک بنائیں اس کو ضرور چھوڑیں، کیونکہ ہر چیز کی ایجنگ ٹائم ہوتا ہے. اچھا ٹھیک ہے، اس کے بعد ہی وہ اپنا فل افیکٹ دیتا ہے. ٹھیک ہے، یہ ہمارا پیسٹ بن گیا. صحیح، اب یہ بے شک آپ یہاں پہ کوئی بھی خاتون ہو جو اس کو لگائیں اور 15 منٹ کے بعد اسکرب کر کے چہرہ دھو لیں اور پھر دیکھیے کہ اس کا کیا انسٹنٹ ریزلٹ آتا ہے. اس کا کیا ریزلٹ آتا ہے؟ مطیبہ آئیے، برش لے کر آئیے گا، ہم یہ اپلائی کریں گے. یہ سامنے خاتون میرے بیٹھی ہوئی ہیں، ہاں آپ ہی، آپ ہی، آپ ہی جنہوں نے ایسے کر کے، ہائے اللہ کیا ادا ہے آپ کی، کیا بات ہے. نہیں، مجھے وہ کر کے دکھائیں دوبارہ سے جو ابھی آپ نے کیا تھا، جب میں نے کہا کہ نہیں یہ والی خاتون، تو آپ نے کیا کیا تھا؟ کیا کیا تھا؟ نہیں مجھے، نہیں نہیں نہیں، میں نے دیکھنا ہے کیا کیا تھا. اس طرح کیسے کیا تھا؟ جیسے آپ نے دیکھا ہے. نہیں، میں نے تو دیکھا ہے نا، وہ انہوں نے نہیں دیکھا. کیسے کیا تھا؟ بس صحیح ہے، انہوں نے ایسے کر کے نا، دوپٹے سے ایسے کر کے کیا. اچھا، یہاں پہ آئیں گی آپ اور مطیبہ، آپ ان کے چہرے پہ اپلائی کریں گی اور ہم دیکھیں گے کہ ویسے آپ ویسے ہی بڑی خوبصورت ہیں. کہاں جا رہی ہیں؟ عارف لار صاحب سے ملنا ہے؟ ان سے بھی ملنا ہے، بالکل صحیح. ویسے ہی آپ بہت خوبصورت ہیں، لیکن ہم دیکھیں گے کہ آپ کے چہرے پہ مزید کیا گلو آتا ہے، کیا فرق پڑتا ہے. ویسے ایسی چیزیں ٹرائی کرتی ہیں گھر میں؟ نہیں. چلے آئے مطیبہ، ان کے چہرے پہ اپلائی کریں اور آپ تشریف رکھیں یہاں پہ، اور ہمیں بھی دیکھتے ہیں کہ کیسا ریزلٹ جو ہے وہ ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ کا یہ بن گیا؟ جی، یہ بالکل. اچھا، اب اس کے ساتھ ہم نے کیا کرنا ہے؟ اس کے ساتھ ہم نے یہ کرنا ہے کہ یہ میرے پاس ہے انار کی کلیوں کا پاؤڈر.
अच्छा, आजकल अनार की कलियां लगी हुई है, तोड़ लें, सुखा लें? हाँ, ताजी ले लें, ताजी भी ले सकते हैं। ताजी अगर लेना है तो आप इसको ब्लेंडर में अर्क गुलाब के साथ पेस्ट बना लें। खुश्क होने के बाद ये शक्ल की होती है, ठीक है, ठीक है। और ये इसका पाउडर, ठीक है, ठीक है। इसका हमने लिया है पाउडर और उसमें हम ये जो सा हमारा एक सीरम टाइप का बना है, ठीक है, इसको हमने छान के इसका सिर्फ पानी पानी जो सा है इसमें डाल देना है, वो इसमें डाल के हमने और फिर इसे चेहरे पे लगाना, इसका पेस्ट बना के चेहरे पे लगाना है। ये ख्याल रखिएगा कि ठंडा करके लगाइएगा। अच्छा, इससे होगा क्या? इससे ये होगा कि आपकी जो उनसे स्किन है वो बहुत टाइट हो जाएगी, प्लस ये कि आपको इंस्टेंट ग्लो मिलेगा और प्लस टू टोन तक तो आपको फेयरनेस मिल जाएगी। ये वो गोरापन है जिसमें कोई केमिकल चीज शामिल नहीं है। घर में आप फौरी तौर पर ये ट्राई कर सकते हैं और उसके साथ साथ मुस्तकिल इस्तेमाल से मेरा ख्याल है कि वैसे ही इंसान थोड़ा सा, अगर आप रेगुलर इस्तेमाल करते रहे ना तो आपकी स्किन इंशाल्लाह कभी बूढ़ी नहीं होगी। अच्छा, स्किन बूढ़ी नहीं होगी। अच्छा जी, हम ब्रेक के लिए रुकेंगे और ब्रेक के बाद फिर आपसे मुलाकात। खुशामदीद जनाब, ईद आने वाली है और हम आपको बता रहे हैं कि खूबसूरत लगें, खूबसूरत दिखें, जिंदगी में खूबसूरती लेकर आए। आज फोक गीतों के शहजादे आरिफ लोहार साहब मेरे मेहमान हैं, उनसे हमारी महफिल सजी हुई है। आप लोगों को मेहंदी के डिफरेंट स्टाइल बता रहे हैं कि इनको कैप्चर कर लीजिएगा और कैसे अपने अपने हाथों पे मेहंदी लगानी है, कैसे आपने खूबसूरत लगना है ईद वाले दिन। और एक बहुत बड़ा जो मरहला होता है, डॉक्टर साहब सर थोड़ी सी इजाजत दीजिएगा, जरा औरतों के जनाना काम जरा ज्यादा इंपॉर्टेंट ईद की तैयारियों में। बाल, गैर जरूरी बाल, और अगर हमें लगे कि वैक्स का टाइम नहीं है, या वैसे भी बहुत सारी खवातीन डरती हैं कि वैक्स कराएं तो बाल टूट जाते हैं या अंदर रह जाते हैं या फिर बाल जो है वो ज्यादा ना निकलना शुरू हो जाएं तो वगैरह वगैरह, तो इसका कोई हल? इसका हल तो है, लेकिन इसके साथ एहतियात जरूर कीजिए कि जो जब भी वैक्सीन करानी हो तो उसकी थोड़ी सी एक अर्ली प्रिपरेशन होती है, प्री प्रिपरेशन होती है, वो जरूर किया करें। वो क्या है? वो ये कि आप एक हॉट वाटर बाथ लीजिए, गर्म पानी से नहाएं, उसके बाद उसको खुश्क करें, टेलकम पाउडर कोई सा भी डालें, उसके बाद वैक्सिंग कराएं, ठीक है। ना आपके पोर्स खराब होंगे, ना आपका वो इनग्रोन हेयर होगा और ना ही आप लोगों को उसके बाद कोई दाना नहीं, एक्ने निकलेगी, ठीक है, ठीक है। तो ये क्या? अच्छा, होने लगा? ये एक चीज है, इसको कहते हैं हड़ताल वर्की, ठीक है। ये इस शक्ल की होती है, सही। इसका हम बना लेते हैं पाउडर। सो ये जनाब अच्छी तरह देख लें, ये बहुत हमें फेसबुक पे फिर तंग करते हैं आप लोग, ये है हड़ताल वर्की और ये इस तरह का पत्थर है पीले रंग का, जो कि आपको किसी भी पंसार की दुकान किसी भी जगह से हड़ताल वर्की के नाम से मिल जाएगा। तो ये आपने लेना है और इसको ऐसे पाउडर कर लेना। इसका ये पाउडर बना लिया और ये जो उन सब पान पे लगाने वाला चूना होता है, अच्छा, जिसको हम बुझा हुआ चूना कहते हैं, ठीक है, ये कहाँ से मिलेगा? ये पान की दुकान से मिल जाएगा, जो लोग पान बनाते देते हैं मीठे पान वगैरह उनसे मिल जाएगा। ये चूना ले लीजिए, या घर में नहीं बना सकते इसे? घर में भी बना सकते। कैसे? घर में ऐसे कि लाइम स्टोन जो होता है, जो हमारा कलई का चूने का जो पत्थर होता है जिससे दीवारें पैदी करते हैं, जो दरख्तों के ऊपर भी लगाते हैं, उसको ले लीजिए एक पत्थर, उसको पानी में डाल के छोड़ दीजिए, ठीक है। लेकिन ये ख्याल रखिए कि ना प्लास्टिक का बर्तन हो, ना शीशे का बर्तन हो, स्टील का बर्तन हो, अच्छा, ठीक है, क्योंकि उसमें वो केमिकल रिएक्शन होता है, गर्म होता है वो, तो वो फट सकता है, अच्छा, और प्लास्टिक पिघल सकता है, ठीक है। स्टील के बर्तन जो उनसे वो केमिकल रिएक्शन को कुछ नहीं करता, उसमें आप पानी डालें, चूने का पत्थर डालें और इस तरह का आपको चूना मिल जाएगा सुबह के टाइम पे। तो पानी में भिगो के उसे रख दें, जितना आपको क्वांटिटी चाहिए तो वो सुबह के वक्त इस तरह का पेस्ट मिल जाएगा। इसमें हम तकरीबन हम वजन अगर 2 चम्मच ये हैं तो उतने ही तकरीबन हमने हड़ताल वर्की इसमें डालनी है, ठीक है, ठीक है। ये बहुत बारीक नहीं कुटती, थोड़ी सी मोटी रहती है, लेकिन जितना बारीक कर सकें उतना बेहतर है, ठीक है, ठीक है। ये अब हमारा एक हेयर रिमूविंग पेस्ट बन गया। अच्छा, और ये कितना महंगा है, मतलब कितने में बना है ये हड़ताल वर्क? इतनी आई थी मैं खाले 75-80 रुपए की। ये 75 रुपए की और चूना भी, और चूना जो है इतना सा पत्थर तो वो जो सफेदी की दुकान है वो ऐसे ही दे देते हैं, ठीक है। सो ये टोटल 75 रुपए में आपने होममेड हर्बल हेयर रिमूविंग क्रीम बना ली। बिल्कुल बना, बिफोर एंड आफ्टर वैक्स, थोड़ा सा जिस तरह से भी वैक्सिंग की बात हो रही है, मुदीबा आइएगा, थोड़ा सा ये अप्लाई करके हमें बताइएगा ताकि हम इसका रिजल्ट जो है वो देख सकें। बिफोर वैक्स और आफ्टर वैक्स जो है, मैं सैलून पे भी जो है वो अपने स्प्रे बनाया हुआ है, ठीक है। पेपरमिंट का पानी बना के, अगर 1 गिलास पानी है, आधी चाय की चम्मच उसमें आप फटकरी का डाल लें, ठीक है। वो आप बिफोर वैक्स जो है वो उसको स्प्रे करके हम लोग जो है वो उसको ड्राई कर देते हैं और टेलकम पाउडर लगा के वैक्सिंग करते हैं। एंड आफ्टर वैक्स उसी के अंदर, यानी कि अगर पेपरमिंट का पानी है
उसके अंदर हाफ टी स्पून फटकड़ी और उसके अंदर 1 टेबल स्पून ग्लिसरीन डाल दें, ठीक है। और जो है वो आफ्टर वैक्स आप उसको स्प्रे करके आप साफ करें, आप देखें कि कोई भी आपको दाने वगैरह निकलते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं। इससे तो नहीं कोई साइड इफेक्ट? नहीं, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन ये कि इसको चेहरे पर लगाने की एहतियात कीजिए, क्योंकि चेहरे की स्किन जो है जरा सेंसिटिव होती है, तो चेहरे पे ना लगाएं, बाकी बॉडी पे इसको अप्लाई करके साफ करने के बाद फौरन ठंडे पानी के साथ, ताकि पोर्स का सा गर्म हो जाए। अच्छा, एक चीज और बताऊं, अभी वैक्सिंग की और इसकी बात हो रही है, तो आप चाहते हैं कि आपके बालों की ग्रोथ भी कम होती जाए ना साथ साथ वैक्सिंग के बाद या इसको रिमूव करने के बाद, तो ये लहसुन का पानी लीजिए, ठीक है। लहसुन को 8-10 लहसुन लेके कुचल लें और उसका जो थोड़ा सा पानी निकलेगा उसमें फिटकड़ी डाल लें, ठीक है। जैसे आपके जहाँ जहाँ से वैक्स होती जाए या हेयर रिमूव करते जाए, वहाँ वहाँ आप इस लोशन को अप्लाई करते, ठीक है। तो 8-10 दफा के अरसे में आपकी हेयर ग्रोथ तकरीबन 60-70% तक कम हो जाए। चलें जी बाल। अच्छा मुतीबा, इसको जरा अप्लाई कीजिएगा ब्रश के साथ हेयर रिमूविंग के लिए, जिनके बाल जो है वो है आइए ब्रश। कैसी लग रही है आपको? मेरे जैसा रंग हो गया ना इनका? अच्छा। हो गया ना? तो तालियां बजा के बताएंगे। एकदम आप मतलब गोरी गोरी फ्रेश निखरी हुई सी हो गई है। और देखिए, हमने कोई ऐसी चीज नहीं लगाई जो कि घर में ना हो। अंडा था, बादाम को लीमू में अच्छी तरह से हमने पेस्ट कर लिया था, उसमें अंडा डाला था, उसमें बेसन डाला था, वो एक पेस्ट बन गया। उसके साथ अपने चेहरे पे लगा के थोड़ी देर लगा रहने दे, फिर हल्के हाथों से उसे मल के ठंडे पानी से अपने चेहरे को धो लें और इतने ही तरोताजा हो जाए जितने ये हो गई है। क्या बात है आपकी, थैंक यू सो मच। चले हम आपके लिए ना अब एक खूबसूरत सा गाना भी सुनते हैं, ठीक है, और आपको डेडिकेट करेंगे वो गाना। कौन सा गाना वैसे आपको पसंद है? क्या बात है इन अदाओं की, ये सिर्फ यहाँ पे ही हमें देखने को मिलती है। और यही हमारा, कितने हम खुशकिस्मत लोग हैं जहाँ खातून जो है वो शर्माती है, मतलब औरत, मैं भी बात कर रही हूँ तो मेरे से भी ऐसे शर्मा रही है जैसे पता नहीं। एक फितरती बात है कि आप बच्ची जो है ना, छोटी सी बच्ची हो, तो उससे भी अगर आप बात ऐसी करें तो वो शाही होती है। हाँ, वो शर्मा जाती है। सर आप भी शर्मीले थे कभी? मैं बहुत ज्यादा, अब तो मुआशरे ने माशाल्लाह से पक्का कर दिया, पक्का कर दिया। मैं बहुत ज्यादा था, और मेरे घर में क्योंकि मैं अला बड़ा हूँ अपनी बहनों में, मेरी 5 बहनें माशाल्लाह थी उस वक्त, तो मैं उनके साथ उनके सौदे लेके आया करता था बाहर। अच्छा वाह। तो सो मैं अच्छा, ये जो काम है कि ये जी अब वैक्सिंग करानी है तो फेशियल कराना है घर में, इस तरह की ईद की तैयारियों में पार्टिसिपेट करते हैं या आप कहते हैं पैसे ले लो तो जाओ? हाँ ऐसे कुछ है, अभी तो इतना तो कोई भी नहीं करता, लेकिन ये बहुत मैं समझता हूँ कि ये बड़ी आला चीजें अगर अपनाई जाए। हाँ। तो ये एक नेचर के बहुत करीब बहुत करीब है। हाँ जी, तो ये अगर आप कर लें तो मैं समझता हूँ जिंदगी सवल संवर जाए। बिल्कुल सही। आई सर अगर एक खूबसूरत से गाने की जी, आप दरख्वास्त करें, आप पेश करता हूं। जी, लेकिन मैंने सुना कोई उदास गाना आप सुनाने लगे हैं। मैं एक मेरा सॉन्ग है बेवफा, अब तेरी महफिल में नहीं आऊंगा। अच्छा। मैं बहुत दूर चला जाऊंगा। ओए होए जी,
हम आपको बता रहे हैं कि ईद की तैयारियों में कैसे वो मसले जो कि मुश्किल लगते हैं उनको आसानी से हल करना है. सो ये डॉक्टर फैसल ने हमें एक तरीका बताया है. उन्होंने बताया है कि हड़ताल वर्की और उसको चूने का एक पत्थर जितना आपको चाहिए होगा, मतलब दोनों की बराबर मिकदार होनी चाहिए. चूने के पत्थर को आपने किसी सफेदी वाली दुकान से लेकर सारी रात पानी में डाल के स्टील के बर्तन में भिगो दे. सुबह वो एक पेस्ट की शक्ल में बन जाएगा. उसमें हड़ताल वर्क की इक्वल क्वांटिटी में मिक्स करें और अप्लाई कर ले. सिंपल, जहाँ से भी बाल उतारने हैं हमने वहाँ पे उसे अप्लाई वहाँ पे अप्लाई कर लें तकरीबन 5-10 मिनट के लिए. उसके बाद साफ कर लें. उसके बाद साफ कर लें. सो ये देखें इस बच्चे के ये जो बाल हैं पीछे वो भी आप देख रहे हैं, नजर आ रहे हैं कैमरे पे कि ये भी देख रहे हैं आप. और यहाँ पे हमने ये अप्लाई किया है पेस्ट, तो वो देखें उसका कितने आराम से बाल उतर भी गए हैं और वो एकदम से साफ सुथरा भी यहाँ से हो गया है बाल. क्या बात डॉक्टर साहब, इसके कोई साइड इफेक्ट्स तो नहीं होंगे ना? कोई मतलब नहीं, चेहरे पे ना लगाएं. मैं बार बार एक बात कर रहा हूँ कि चेहरे पे अवॉइड करें, बॉडी पे इसका कोई प्रॉब्लम नहीं. बॉडी पे कोई प्रॉब्लम नहीं, पूरी बॉडी पे अप्लाई किया जा सकता है जहाँ से भी आप बालों को खत्म करना चाहते हैं. थैंक यू सो मच. और आपने मेहंदी भी कितनी खूबसूरत लगाई हुई है बाल. लेकिन अब जब मेहंदी लगाओगी तो फिर इस तरह से करने के बाद लगाना, ठीक है, तो और भी ज्यादा खूबसूरत लगेगी. सो ये स्टाइल कितना अच्छा लग रहा है ना, इसको क्या कहते हैं? इसको क्या कहते हैं ये जो स्टाइल इनके हाथों पे लगा हुआ है? जो हम सिरिंज के साथ स्क्रोलिंग मेहंदी लगाते हैं, लेकिन अभी हम जो मेहंदी ने लगा रहे हैं वो कौन के साथ लगा रहे हैं? ठीक है, किसको मैसेज हो रहा है लाइव शो में? पढ़ाओ मुझे, क्या मैसेज कर रही हो? डिवाइस का कोड. किसको डिवाइस का कोड भेजा जा रहा है? मेहंदी लगे हाथों के साथ किसको? पुन्नो. यहाँ से इशारा किया मेरे कैमरामैन की तरफ. लाइव शो में नंबर एक्सचेंज हो रहे हैं. अच्छा, हमारा कैमरामैन नहीं है उसके साथ.
उस बेचारे को मुसीबत पड़ी हुई, कह रहे हैं ये इंसान। अच्छा उसका आप भेज रही हो कोड? अच्छा सही, कोड मांगा। अच्छा चलो सही। अच्छा मेहंदी दिखाओ अपनी, कितनी खूबसूरत मेहंदी लगी हुई। इस मेहंदी को क्या कहते हैं? अच्छा ये राजस्थान पूरे हाथ पे लगी हुई है, बिल्कुल सही, खूबसूरत जी, थैंक यू सो मच। ताल दिया मुझे कह के उसने कि मैं जी कोड भेज रही हूँ। अच्छा वापस आते हैं, थोड़ी सी कुछ और बातें जो आपसे करनी है। बाल खुरदरे होते हैं, बाल जो है मतलब हमें लग रहा था चमक नहीं है उनमें, अब क्या करेंगे सुबह खूबसूरत लगे? उसके लिए घर में, हर घर में मेयोनीज होती है, ठीक है, ठीक है, मेयोनीज जो बोतल में मार्केट से लेकर आए वो भी चलेगी। चिकन ना हो, जो प्लेन मेयोनीज होती है, चिकन स्प्रेड ना हो, यानी चिकन स्प्रेड ना हो, मेयोनीज हो, ठीक है, वो आप ले लीजिए अपने बालों के हिसाब से, ठीक है, ठीक है। अगर घर में मेयोनीज खुद बनानी हो तो मेरा पास उसका क्या तरीका है? हाँ जी, उसके लिए जो है वो अंडा, सिरका और ऑयल, ये तीन चीजें उसके लिए जरूरी होती है। पहले अंडे को डाल दें ब्लेंडर में? नहीं नहीं, इस तरह से नहीं करते। एक कप जो है वो हम लेते हैं सिरके का, एक कप हम लेते हैं कुकिंग ऑयल लेते हैं, और उसके लिए तीन अंडे। तो अंडों को फेंट लेते हैं, अंडे पहले डाल लेते हैं, थोड़ा सा उसको बीट करते हैं, तकरीबन 2 टेबलस्पून ऑयल, 2 टेबलस्पून सिरका, 1 मिनट के लिए ब्लेंडर चला दें, फिर 2 टेबलस्पून, इस तरह से एक एक कप उसका जो है वो आप खत्म कर दें, ठीक है। उसको अच्छी तरह से आप, तो फिर ये क्रीम फॉर्म में आ जाएगा। उसके बाद आप थोड़ा सा इसमें चाइनीज साल्ट और ब्लैक पेपर या कुछ भी ना डालें, अगर सर पे लगा रहे हैं तो उसको आप इसको ऐसे ही कर लें। अच्छा लेकिन इसमें आप अपनी मर्जी से खोपरे का ऑयल, यानी जो बड़ा जबरदस्त नारियल का तेल है उसके साथ बना सकते हैं। खोपरे के तेल से जिनसे है ना मेयोनीज इतनी अच्छी नहीं बनती, उसके लिए ऑलिव ऑयल या जिनसे आम कुकिंग ऑयल होता है, ऑलिव ऑयल या कुकिंग ऑयल, ठीक है। अच्छा इसके बनाने के बाद हमने इसमें कोकोनट ऑयल ऐड करना, ठीक है। ये मेयोनीज हो गई, इसमें तकरीबन 1.5 चम्मच हमने कोकोनट ऑयल का ले लिया, ठीक है, ठीक है। और इसमें हमने डाल दिया शहद तकरीबन वही 1-2 चमचे। अच्छा और इनको बालों में लगा लें, इसको आप मिक्स कर लें, ठीक है, और इसको बालों में लगा के तकरीबन आधा घंटा सिर्फ छोड़ दें। तुम्हारे बाल हसीन करने आए ये यहाँ पे आए बैठे। तो जैसे इनके बाल है ना, बाजू का तो हमें लग रहा होता है बाल अच्छे हैं लेकिन थोड़े फ्रिज हो रहे हैं, उड़ रहे हैं, थोड़े रफ हैं, इनमें चमक कैसे आएगी, इनमें खूबसूरती कैसे आएगी? सो मुतीबा आए। हाँ जी, अब जिस तरह से इनके बाल है, इनके पास टाइम नहीं है इतना ज्यादा कि ये लगाएं। सिंपल यही जो भी फ्लैक्स सीड का जो है वो हमने सीरम बनाया, ठीक है, सिंपल आप आधा ग्लास जो है ये पानी का लें, 1 टेबल स्पून आप इसमें फ्लैक्स सीड डालें और इसको 3-4 जोश दे ले, इसका पानी आप सारे बालों पे लगा ले, ठीक, आधे घंटे बाद बाल धो ले, इतने जबरदस्त शाइनी बाल हो जाएंगे, बिल्कुल जिस तरह से ये फ्रिजी लुक है ये खत्म हो जाएगी। वाह चले, एक बहुत आसान सा टिप आपको नेहरापा ने भी दिया, और ये मास्क जो हमने बनाया है कि हम इनके बालों पे अप्लाई करेंगे, और कितनी देर के लिए छोड़ दें? आधे घंटे के लिए, आधे घंटे बालों में जो क्लिंग क्लिंग आती है आप आराम से वो लपेट ले, और उसके बाद काम वाम अपने करें, और उसके बाद आधे घंटे के बाद आप शावर लें तो आप खूबसूरत हो जाएंगी, बिल्कुल जबरदस्त ही लगेंगी। अच्छा नेहरा आप कुछ बातें मसालों की हो जाए। हाँ जी, पहली बात तो ये मैं करूंगी कि जैसे से बकरा ईद होती है, गोश्त खुला होता है, दिल कर रहा होता है कि गोश्त ज्यादा खाएं, हाँ। तो वो जो मसाले भुने हुए कौरमे, लाल मिर्चे और इतने ढेरों ढेर स्पाइसेस आप डाल लेते हैं, वो 1-2 बोटी से ज्यादा खाया नहीं जाता, और फिर बाद में प्यास लग रही होती है बहुत ज्यादा, ठीक है। तो उसके लिए पहले एक ग्रेवी बनानी बताऊंगी कि अगर इस ग्रेवी के अंदर सपोज अगर नान के साथ खाना है, चावलों के साथ, रोटी के साथ, या चाह रहे हैं कि बच्चे जो है ये गोश्त किसी ना किसी तरह से जो है वो खा लें, तो उसके लिए जो है वो आप जो प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, ठीक है, इसको हम डालेंगे ग्राइंडर में, ये वाली ग्रेवी, हाँ जी ये ग्रेवी बहुत जबरदस्त जो है ये बनती है ब्लेंडर में डाल के, और इसको फिर हम दही के साथ जो है ये ब्लेंड करेंगे, ठीक है। तो ये एक ग्रेवी जो है ये आप बना के पहले से भी रख सकते हैं? हाँ जी बिल्कुल, इसको जो है ये बनाने का तरीका ये है कि इसको हम पहले ग्राइंड कर लेते हैं, ठीक है, और इसी में ही हम जो है वो अदरक लहसुन, ठीक है, कोशिश करें कि ताजा अदरक लहसुन लें का पेस्ट जो है वो भी, तो हाँ जी पेस्ट भी मैं बनानी बताऊंगी कि अगर आप फ्रीज करना चाह रहे तो, यानी ईद वाली रात को हम ये ग्रेवी बना के आराम से फ्रिज में रख सकते हैं एयर टाइट जार में डाल के, सुबह ये सारा कुछ बना हुआ हो, और अगर लाइट नहीं भी है, ब्लेंडर नहीं भी चल रहा उस वक्त पे, जिस वक्त पे हमने हांडी बनानी है, तो हम फटाफट इसे निकालें, इसको तेल में डालें। ये ग्रेवी इतनी मजे की बनती है, इसमें आप कोफ्ते बना लें, इसके अंदर आप जो है वो मटन वगैरह कुछ भी आप बनाएं, ठीक है, तो ये बहुत जबरदस्त बनता है। इसमें हम ऑयल डालेंगे, ठीक है,
और ऑयल डाल के। हाँ जी, और जो हमने पेस्ट बनाई है मसाले भी पहले ऑयल में ना डालने ताकि जरा लाल लाल रंग हो जाए, जो हमारा रंग का मसाला होता है बाद में डालेंगे। हाँ जी नहीं, बाद में डालेंगे। ओके। वो आप ब्लेंडर में भी डाल सकते हैं, घी में डायरेक्ट कभी भी लाल मिर्ची नहीं डालते, बच्चियां ही बेवकूफी कर लेती हैं। हाँ। फिर पूरा घर जो है ना वो सारा दिन खास करता रहता है। सही, ये बेवकूफी से ये पेस्ट बना के हम रख सकते हैं डब्बे में बंद करके, जितना हमें पता अंदाजा है कि सुबह हमें दरकार चाहिए होगा। हाँ जी, इस पेस्ट को आप जो है ये फ्राई कर लें, ठीक है। बेशक आप ज्यादा बना रही हैं, इसमें नमक मिर्च नहीं डालें आप, ठीक है। जितनी पेस्ट आपने ली है, थोड़ी ली है, थोड़ा सा पोर्शन आपने बनाना है, उसी हिसाब से आप इसमें नमक मिर्च जो है ये ऐड कर सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से, और इसके अंदर जो है, अच्छा मैं कोशिश करती हूँ कि मैं पिसी हुई मिर्चें कम से कम यूज करूँ, ज्यादा जो है वो शोरबे में जरूर मैं थोड़ी बहुत पिसी मिर्चें डालती हूँ ताकि कलर आ जाए, अदरवाइज जो है वो मैं ज्यादा प्रेफर करती हूँ दड़ा मिर्च को, ठीक है। टेस्ट भी बहुत अच्छा बनता है इसका, और जो है वो जलन नहीं होती, तेजाबियत नहीं होती, ठीक है। इसके अंदर नमक मिर्च, ठीक है, हल्दी, और जो हमारे मिक्स पिसे हुए गरम मसाले होते हैं मैं लास्ट में डालती हूँ, ठीक है। उसको पहले आप डालते हैं तो उससे ये है कि आपका जो सालन का कलर है वो थोड़ा ब्लैक के अंदर चला जाता है, ठीक है। तो जब हंडिया को दम पे देना होता है तो पिसे हुए जो मसाले आप उस टाइम जो है वो उसमें डालते हैं। तो ये एक आम सालन का आपका तैयार हो गया। आपने सुबह इसमें कलेजी बनानी है, आपने सुबह इसमें गोश्त डालना है, ये आप बना के फ्राई करके रात से रख लें तो हाँ। आप सुबह बिल्कुल ऑल डन होंगी, जैसे ही गोश्त है आपने इसमें डालना, इसी में भुने में पेस्ट। हाँ जी, में इसी, आपने इसी में ही आप, हाँ जी, इसी में अगर आप कलेजी बनाना चाह रहे हैं ये वाली आप पेस्ट ले, कलेजी को इसके अंदर आप अच्छी तरह से भून के जो आपने स्पाइसेस डालने इसके अंदर आप वो डाल लें और अच्छी तरह से भून ले, उसका शोरबा ग्रेवी बनानी सूखी मेथी उसमें डालती है वो आप डाल लें, ठीक है। और अगर आपने गोश्त डालना है तो गोश्त डाल लें, उसे भून लें, उसमें पानी डाल के उसे गला लें। हाँ जी, तो वो आपका सालन तैयार, जबरदस्त। अच्छा नईम कह रहा है छोड़े सारी बातों को, नईम आपा से पूछे बिरयानी पुलाव की क्या वो है। हाँ जी, बिरयानी पुलाव के लिए जो है वो बात फिर वही हो रही है कि बहुत ज्यादा स्पाइसेस हम जो है वो सारा साल खा रहे होते हैं। देगी बिरयानी जो है वो आप वो बनाएं, इस दफा बहुत आपको मजे की लगेगी। देगी बिरयानी जो है वो बनाने के लिए जो हमारे किचन के अंदर जो स्पाइसेस होते हैं, ठीक है, मेरी कुकिंग कड़ी लीफ के बगैर जो है ये कंप्लीट नहीं होती, क्योंकि घर में पौधा लगा हुआ है, ठीक है, तो ये बहुत अच्छा इसका अरोमा आता है, ठीक है। अच्छा बिरयानी के लिए ये देखें जो है वो बादयान खटाई, जायफल, दालचीनी, काली मिर्च, इलायची, जलबित्री, सफेद जीरा, ठीक है, ये सून तो हमने उसके लिए रखी हुई है निहारी के लिए, ठीक है, ये उसमें बिरयानी में नहीं जाएगी। और उसके बाद जो है ये तेजपात, हाँ जी ठीक, तेजपात, ठीक है, इन सबको जो है वो सिर्फ हम जीरे को भूनते हैं, ठीक है। अगर एक पाव जो है वो आपने सफेद जीरा लिया है उसके अंदर आपने जो है वो एक छटांक के बराबर जो है वो सारी चीजें लेनी है, ठीक है। उसके अंदर जायफल और जलवित्री उससे भी कम, यानी कि 50 ग्राम के करीब, बहुत ज्यादा ये यूज नहीं होती, ठीक है, क्योंकि इसका बहुत स्ट्रॉन्ग अरोमा होता है, ठीक है, ठीक है। तो घर में ये मसाला बना के, हाँ जी, ग्राइंड करके आप रख लें, हाँ जी, और सुबह आप चावलों के लिए जैसे अपना गोश्त का मसाला बनाएंगे, हमने जिस तरह से प्याज को, हाँ जी, ये भून, ये भी पकेगा अच्छी तरह, इसका पानी खुशक होगा, जिस तरह से हमने अगर बिरयानी बनानी है चावलों को उबालते हुए, क्योंकि मैंने मोस्टली देखा है कि लोगों के जो है ना वो बिरयानी में चावल बैठ जाते हैं, चावल उबालते हुए अगर आप उसके अंदर एक लेमन का जूस डाल देंगे या 1 टेबलस्पून सिरका डाल देंगे, ठीक है, तो आप देखेंगे कि आपके चावल भी बहुत सफेद रहेंगे और अलग अलग सारे जो है वो चावल रहेंगे, चावल बैठेंगे नहीं। हाफ बालों पे मुतीबा लगाइएगा और बाकियों को छोड़ दीजिएगा ताकि हम डिफरेंस जो है वो अच्छी तरह से देख सके, और थोड़ी ज्यादा जरा खुले हाथ से एप्लीकेशन करो ना, बचा बचा के नहीं, ताकि वो उसका अच्छी तरह से इफेक्ट आ जाए। हाँ जी, इसके बाद जो है वो निहारी के लिए भी तकरीबन यही वाला ही, आप सारे मसालों को जो है ये पीस के ग्राइंड करके या आप बॉटल में जो है वो रख ले, ठीक है। अब जिस तरह से निहारी बनानी है या पाए बनाने हैं उसका जो पर्सनली मेरी अपनी जो रेसिपी है मैं हाफ डन कर लेती हूँ। निहारी के लिए जो है वो मैं हड्डियों को अलग और गोश्त को अलग, तो आप पहले हड्डियों को डालें आधा घंटा हल्की आग के ऊपर जो है वो उनको पकने दें, उसके अंदर सिर्फ और सिर्फ आपने इतना सा टुकड़ा जो है वो, बेशक जो है वो आपकी 2 किलो है या 3 किलो, इससे ज्यादा आपने जो है वो, हाँ अगर आधा किलो है तो फिर आपने बिल्कुल जरा सा इसका पीस डालना है, ठीक है, क्योंकि जलवित्री जो है वो एक तो स्मेल खत्म कर देती है, इसका स्ट्रॉन्ग अरोमा कई दफा जो है वो फिर खाया नहीं जाता, ठीक है। तो वो सिर्फ ये आप डालेंगे, अदरक लहसुन डालें, नमक डालें और थोड़ा सा टुकड़ा दालचीनी का, तो हाफ जब हड्डियां डन हो जाएं फिर आप उसके अंदर गोश्त डाल के और फिर जो है वो आप उसको अच्छी तरह उसकी यखनी और वो बना के, यानी आप कह रही हैं कि यही मसाला जो है ये निहारी का भी बनेगा। हाँ जी ठीक है, बस बात वहीं पे फिर आ जाती है कि आपने जो है वो तड़का जो है वो लास्ट में लगाना है उसके,
और उसके बाद जो है वो पिसा हुआ गरम मसाला आपने ऊपर स्प्रिंकल करके आपने दम दे देना, ठीक है। आपने भूनते टाइम जो है वो ज्यादा सारे जो है वो मसाले नहीं डालने, बिल्कुल सही। सो ब्रेक लेंगे यहाँ पे और ब्रेक के बाद फिर आपसे मुलाकात। जनाब आज हम आपको बता रहे हैं कि ईद कैसे आपने हंसी खुशी मजे के साथ गुजारनी है। जनाब आरिफ लोहार साहब ने आज हमें इज्जत बख्शी है, हमारे मेहमान हैं। और एक चीज की मैं जरा तस्दीक करना चाहूंगी भाभी, पुन्नू ब्रेक में 3 दफा पानी पी चुका है, पुन्नू का कोई कसूर नहीं है, पुन्नू एक इंतहाई शरीफ इंसान है। वो साथ बैठे अपने भाई को मैसेज कर रही थी, पुन्नू को किसी ने कोई मैसेज नहीं किया। तो आपने घर आने पर पुन्नू को कुछ नहीं कहना, उससे लड़ाई नहीं करनी, वो इंतहाई शरीफ इंसान। पुन्नू की इतनी हालत बुरी कर रही है। सर आप भी बेगम से इतना डरते हैं, वो देखो बेचारे को पसीने आ रहे हैं, पानी पी रहा है, उसका बुरा हाल है। ऐसा काम करना नहीं चाहिए जिसमें डर आए। बच के रहना चाहिए। हाँ, लेकिन आप भी इतना डरते हैं, इतना रोब है घरवाली का? नहीं, रोब तो नहीं होता, ये भी एक अदब होता है, प्यार होता है, रोब के साथ जिंदगी नहीं बीतती। हाँ। तो मैं समझता हूँ कि एक दूसरे का जो अदब करें, एक दूसरे से प्यार करें सही तरीके से और ऑनर करें एक दूसरे की, तो ये ज्यादा बेहतर रहता है बजाय कि किसी के रोब में बंदा कोई रहे। हाँ, कौन तो रहता है? वो कोई भी नहीं रहता। कौन रहता है? औलाद नहीं रहती आजकल जी। एक रब की बंदगी जिसे सारा कुछ दिया होता, बंदा उसकी बंदगी नहीं कर सकता। और हम एक्सपेक्ट करें बंदों से कि वो बंदगी करें, एक दूसरे की रिस्पेक्ट ऐसे करें कि वो रिस्पेक्ट से डरें। बिल्कुल, कि ये मेरी रिस्पेक्ट में फर्क ना आए। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। अच्छा, ये आपने प्यार पे इतना कुछ गाया है, अभी भी आपने वो कोई वफा बेवफा वाले किसे सुनाए? ये होता भी है सर कि ऐवी आप लोगों ने दास्तानें खड़ी हुई हैं, ये कहीं मतलब कोई कोई चीज भी है दुनिया में? परा जी आप कह रही हैं? हाँ मैं सोचे कि मतलब मैं पूरी जिंदगी का मेरा थीसिस अगर वो है तो वो कि ये होता है कि नहीं होता? बिल्कुल होता है, ये भी नेचर है इंसान की, और ये बार बार ठोकर खाता है इससे। और मैं समझता हूँ कि ये एक ऐसा मजा है जो बंदा बार बार चखता है। अच्छा। तो मैं नहीं समझता हूँ कि ये एक तरीके की मोहब्बत होती है, मोहब्बत में कई पहलू हैं। वो कहते मैं एक शेर मैं बड़ा अच्छा लगता है, पंजाबी का मैं तड़का लाता रहना, नाल शेर मैं बड़ा चंगा लगता है। छोड़ दे सारी दुनिया किसी के लिए, ये मुनासिब नहीं आदमी के लिए, प्यार से भी जरूरी कई काम है, प्यार सब कुछ नहीं जिंदगी के लिए। वाह वाह वाह। जिंदगी में हर चीज के साथ साथ बैलेंस रखना बहुत जरूरी है। बहुत जरूरी है, बिल्कुल सही। अच्छा, तो फिर प्यार मतलब है कि रात को फोन पे थोड़ी देर के लिए गपशप कर ली, बाकी दिन में काम काज किए? नहीं, फोन वाला प्यार तो किसी वक्त परेशान कर देता है। आजकल कौन से वाला प्यार? यही प्यार है ना मार्केट में जो चल रहा है, यस नो वाला ना? यस नो वाला। हाँ, आजकल तो यही मार्केट में यही चल रहा है, इसकी सेल लगी पड़ी है तो वो तो मिलते ही नहीं थे। जब से सिमें अवेलेबल हो गई हैं हर चीज जो है वो बहुत फरावानी के साथ चल रही है। अच्छा सर, आपसे एक खूबसूरत से गाने की दरख्वास्त मैं करना चाहूंगी, और उसके बाद हमने आपको कुछ और टिप्स बतानी है खूबसूरती के हवाले से भी और किचन के हवाले से भी। लेकिन सर प्लीज मोहब्बत दिल चों
خوشامدید جناب. عید چونکہ نزدیک آ پہنچی ہے, ہم نے آج آپ کو بتایا ہے کہ خوبصورتی کیسے آپ نے حاصل کرنی ہے عید پہ فوراً. اور ڈاکٹر فیصل آپ کہہ رہے تھے کہ گرین ٹی جو ہے اس کو پی لیں اور باقی کی جو بچے اسے فریج میں ٹھنڈا ہونے کے لیے رکھ دیں, اس کو چہرے پہ اسپرے کرتے رہیں, بنا کے رکھ دیں ہفتہ 10 دن کے لیے, اور جب باہر سے آئیں پورا دن کا کام کر کے اس سے چہرہ دھو لیں. آپ کی ڈیلی کی پولوشن ختم ہو جائے گی, ٹیننگ ختم ہو جائے گی اور آپ کی اسکن فریش رہے گی. اسکن فریش رہے گی. سو کتنا سستا سا پیئیں بھی اور اس سے منہ بھی دھوئیں. اچھا اس کے ساتھ آپ بتا رہے تھے ایک بڑی اچھی سی چیز, بہت ساری چیزیں کسی کے پاس کچھ ہوتا ہے کچھ نہیں ہوتا, لیکن 2-3 چیزیں ہر گھر میں ہوتی ہیں, چینی, کوئی سی بھی کریم اور لیمو. ٹھیک ہے ٹھیک ہے نا. آپ چینی پسی بھی لے لیں, چہرے پہ ہم نے مساج کرنا ہے, کسی بھی چینی لے لیں, اس میں کوئی سی بھی کریم تھوڑی سی ڈال لیں, گھر میں کوئی بھی کریم پڑی, جو بھی کریم پڑی ہے وہ ڈال, جو آپ چہرے پہ لگا جو چہرے پہ لگاتے ہیں ٹھیک ہے, اور اس میں تھوڑا سا آپ لیمو ڈال لیں. ٹھیک ہے. سو یہ اس سے کیا ہوگا, یہ آپ کی انتہائی ڈیپ کلینزنگ کریم بن جاتی ہے. اور اگر آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے کرنے کو تو آپ اس کا چہرے پہ مساج کریں, 5 منٹ کے لیے چھوڑیں, صرف سادے پانی سے چہرہ دھو لیں اور پھر دیکھیں کہ اس کا کیا افیکٹ ہے, پھر دیکھیں کیا کمال ہوتا ہے اس سے. بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ ڈاکٹر فیصل. اچھا ایک مسالہ ہمارا رہ گیا تھا, وہ کون سا؟ قورمہ جو ہے وہ بن رہا ہوتا ہے بہت زیادہ مسالے بھون بھون کے, ٹھیک ہے, تو اگر آپ گریوی بنانا چاہ رہے ہیں اس کے لیے جو ہے وہ بادام, خشخاش اور کوکونٹ, ٹھیک ہے, ان کو آپ برابر کوانٹیٹی کے اندر لے کے اس کو آپ رات کو بھگو دیں, صبح دودھ میں گرائنڈ کر لیں, ٹھیک ہے, جو قورمے کا مسالہ آپ نے بنایا اس کے اندر آپ یہ والی پیسٹ ڈال دیں, ٹھیک ہے, اور ڈرائی قورمہ اتنا مزے کا بنے گا. جو قورمے کا مسالہ کے مطلب مسالہ کیسے, مسالہ وہی جیسے گھی کے اندر ہم نے پیاز کو براؤن کیا, ادرک لہسن ڈالا اور پھر جو بھی آپ کی نمک مرچ ہلدی اور ثابت, میری کوشش ہوتی ہے کہ میں ثابت ایک ایک مسالے کا پیس ڈالوں, میں پسا ہوا لاسٹ میں ڈالوں, ٹھیک ہے, تاکہ اروما آ جائے, اچھا سا فلیور آ جائے, اور اس میں آپ کہہ رہی ہیں اچھی طرح سے بھون کے, تو وہ پھر ہم یہ والی پیسٹ اس کے اندر یہ پیسٹ ڈال کے بھون لیں, اس کو بھون کے پھر اس کے اندر آپ گوشت ڈال کے اس میں جتنا آپ نے پانی ڈالنا ہلکی آگ پہ پکانا ہے, اگر آپ پریشر میں بنا رہے ہیں تو ظاہر سی بات ہے پانی کم ڈلے گا, ٹھیک ہے, تو اتنا مرضے کا قورمہ بنے گا ہر کوئی پوچھے گا کہ آپ نے اس میں, بس ایک چیز یہ کہ آپ نے اس میں ٹماٹر اور اس میں دہی ساتھ ایڈ نہیں کرنا. وہ کب کرنا ہے؟ دہی اور ٹماٹر ایڈ نہیں ہوں گے, اس کی جگہ پہ آپ یہ والی پیسٹ, یہ پیسٹ ڈالیں گے جس میں بادام ہے, جس میں خشخاش ہے, جس میں ناریل ہے, ہاں جی ناریل کا جو ہاں جی پاؤڈر ملتا ہے یہ ایکول کوانٹیٹی میں, یہ بہت مزے کا بنے گا اور اس کے ساتھ بھی کھانے سے جو ہے وہ بالکل جو ہے وہ ایک جلن نہیں ہوگی اور زیادہ کھایا جائے گا, ٹھیک ہے. اس کے بعد جس طرح سے میں ایک اپنی جو ہے وہ ریسیپی آپ کے ساتھ دمبے کی شیئر کرنا چاہ رہی تھی, یہ اس طرح سے بنے گا کہ ابھی پیچھے ادھر دمبے کی اور گوشت کی اور باتیں خوش ہو رہے تھے کہ اب نیند آ رہی ہے, سیدھی بات کر رہے ہیں کٹے کی بات کر رہے تھے, تو اس کے لیے جو ہے جو میں بناتی ہوں, کیونکہ جو قربانی کا گوشت ہوتا ہے اس کے اندر آلریڈی فیٹ ہوتا ہے, اس میں کوئی گھی وغیرہ ڈالنے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے. سپوز اگر 1 کلو گوشت آپ نے لیا اور کوشش کرنی ہے ایک پاؤ والی بوٹی ہو, بوٹیاں جیسے افغانی گوشت ہوتا ہے اس طرح سے, اور فیٹ کے سمیت آپ نے لینا, اس کا فیٹ نہیں اتارنا. 1 کلو گوشت, 1 گلاس اس میں پانی کا, 1 چائے کی چمچ کالی مرچ موٹی کٹی ہوئی, پاؤڈر نہیں لینا, اور 1 چائے کی چمچ نمک, 2 ثابت ہری والی مرچیں, ٹھیک ہے, اور 1 ٹیبل سپون ادرک لہسن کا پیسٹ, یہ ڈال کے آپ جو ہے وہ پریشر لگا دیں اس کو, 15-20 منٹ میں یہ گوشت گل جائے گا, پانی خشک ہو جائے گا, آپ دیکھیں گے کہ وہ گھی چھوڑ دے گا, ٹھیک ہے, اور اس کے اندر آپ تھوڑا سا یا کریم اور یا دہی ڈال کے آپ اس کو بھون لیں, ٹھیک ہے, آپ دیکھیں گے کہ اس کی ہلکی, اس میں کوئی پیاز نہیں ڈلے گا, اس میں کوئی ٹماٹر نہیں ڈلے گا, لال مرچ بالکل بھی نہیں ڈالنی, صرف موٹی کٹی ہوئی کالی مرچ, ٹھیک ہے, اور ثابت 2 یا 3 ہری مرچ, ان کو کاٹنا نہیں ہے آپ نے, ٹھیک ہے, آپ دیکھیں گے کہ آپ کا دل کرے گا کہ آپ اس کو نان کے ساتھ بھی کھا سکتے ہیں, ہلکی سی اس کی گریوی بھی بنتی ہے, ٹھیک ہے, اور اس کو کھا سکتے ہیں. ڈن, تھینک یو سو مچ میرا باپ, بہت مہربانی. اچھا سر آپ خود جاتے ہیں قربانی کا جانور لینے کے لیے کہ کسی کو بھیج کے منگواتے ہیں؟ نہیں بس میں کسی کو بھیج دیتا ہوں, میں مطمئن ہوں وہ اچھا لے آئے. اچھا وہ اچھا لے آئے گا, تو یہ تردد خود نہیں کرتے کہ جا کے خود دیکھنا ہے؟ آپ کو پتا ہی ہوگا جا کے وہاں جا کے پلیس پہ بڑا وہ مشکل ہو جاتا ہے, انہوں نے آپ کو بکرا تھوڑی لینے دینا, سارے پیار کرتے ہیں سب لوگ, تو دل آزاری نہ ہو. چلیں آپ کی یہ عید بھی بہت اچھی ہو, آپ تشریف لائے, اور ہم نے بتایا کہ پروگرام چونکہ اب کراچی سے لائیو ہوا کرے گا اور میں یہ آخری پروگرام کل انشاءاللہ کروں گی, تو بہت اچھا لگا آپ کا تشریف لانا, زندگی رہی تو انشاءاللہ پھر ملیں گے انشاءاللہ. بہت شکریہ. سو آپ سے جاتے جاتے آخری ایک خوبصورت سا گانا جگنی, جی میں اللہ والے دی جگنی, جی میں تو وہ ہم آپ سے درخواست کرتے ہوئے اجازت لوں گی اس دعا کے ساتھ, ہر سب خوشگوار ہو اور ہر خوشگوار صبح کا انجام بخیر. کل پھر ملیں گے, اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ.